अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। ये पंजाबी दोस्तों के लिए एक छोटा सा पानी हीटर तैयार किया है। ये आप देख सकते हैं। अब इसे पानी में डालेंगे, पानी गर्म हो जाएगा। हो गया हाँ? ये यूट्यूब वास्ते ये देख अब इसे बाहर निकालें। ये आप देख सकते हैं, अपने आँखों से पानी गर्म हो चुका है और ये देख सकते हैं।